दोस्तों नमस्कार। आज मैं फिर हाजिर हूँ अपने कुछ नुस्खे लेकर के। दोस्तों आज हम बात करते हैं खांसी के नुस्खे। दोस्तों खांसी बहुत खराब चीज़ है। जिसको लग जाए और अगर इलाज न लिया जाए तो खांसी चेस्ट को कमज़ोर कर देती है। तो दोस्तों चलते हैं खांसी की ओर। खांसी कैसे बनती है? दोस्तों गले में खराश के कारण खांसी बनती है और खराश से ही खांसी का नाम हुआ। नज़ला हो जाना, नज़ले से धीरे धीरे कफ बनने लगना, खांसी की शुरुआत। तो दोस्तों खांसी की बहुत बढ़िया औषधि है जो कि मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ। आयुर्वेद, एलोपैथ नहीं। एलोपैथ तो जकड़ देती है, कफ गाढ़ा कर देती है, फिर जो है कफ निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों नोट करना चाहें नोट कर सकते हैं हमारा फार्मूला। दोस्तों बांस की पत्ती का 1 चम्मच रस, अपामार्ग चिरचिरा का 1 चम्मच रस लेकर के उसमें थोड़ी सी भुनी हुई हल्दी और 2 भुनी हुई लौंग का चूर्ण ले लें और शहद में मिलाकर के चाट लें। दोस्तों खांसी को बहुत बढ़िया नुस्खा है। एक बार प्रयोग करें और ईश्वर के गुण गाएं। दोस्तों कौड़ियों की दवा है लेकिन प्रभु ने इसमें क्या क्या गुण भरे हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम चलते हैं और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।